मोरिंगा अगर फीमेल्स में एनीमिया की प्रॉब्लम है, आयरन की कमी है, HB लेवल कम है तो उनके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। इसके अलावा आपके बोन्स के लिए अगर आपको अर्थराइटिस है, जॉइंट में कोई प्रॉब्लम है तो बहुत अच्छा रहेगा ये। एस्थमा जिसे है वो इसे ले सकते हैं। किडनी स्टोन, हाइपरटेंशन, स्ट्रेस को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। बॉडी के अंदर किसी भी तरह की स्वेलिंग है उसे रिड्यूस करने में हेल्प करता है, यानी एंटी इन्फ्लेमेटरी है। कॉन्स्टिपेशन से रिलीफ दिलाने में हेल्प करता है। फैट के मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है, इसीलिए वेट लॉस के लिए बहुत जरूरी माना गया है मोरिंगा को। आपकी एनर्जी को बूस्ट करता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है।